ଏବେ ବର୍ଷା ଋତुରେ ତ ଥଣ୍ଡା ଜ୍ୱର ତ ପ୍ରୋବ୍लेम आरंभ हो गलानी मु ऑलरेडी फर्स्ट गोटे रेमेडी शेयर करची जो मानकर थ्रोट पेन प्रोब्लेम रहथो तांका पे गोटे सिंपल रेमेडी जदि को उषुम जातीय खाद्य ऐड करेंगे जमती कि आप उषुम पानी पी पारे सूप पी पारे वेजिटेबल सूप हो नॉन वेज सूप हो तादरे ब्लैक पेपर बा गोलमरिच आप ऐड करके खाई पारे एवं हैंडफुल ऑफ तुलसी पत्र नेबे ताको गोटे ग्लास पानी नेबे हैंडफुल ऑफ तुलसी पत्र पकेबे ताको 5 ରୁ 7 मिनिट फुटेबे फुटेकी बाहर कर सारा पर गोटे चामच महू मिसेबे से उषुम उषुम पानी पीवा द्वारा आपनकर थ्रोट पेन को रिलीफ मिलता है। जय जगन्नाथ।